लिए चलूंगा। Good evening. Am I audible? We'll just wait for 5 minutes, so let others join.
Who is our presenter today? Yes? Anybody? Am I audible? Yes, ma'am. Okay. So who is our presenter? जेवेरिया देने वाली थी वो नहीं है आई नहीं अभी तक ठीक है जस्ट कंफर्म विद हर इफ शी इज कमिंग और नॉट एनीबॉडी Where are others? Okay. So, till then we can start continuing with our subject. I mean, the topic that we were discussing in last class. Till then, if somebody can just remind if and ask her if she's coming and presenting or she's not there today. I mean, our other group, she is not there, so not sure. Oh. Have her contact. Okay, fine. Okay, then we'll continue with our topic. Anyways, we have to complete our syllabus also within few lectures. So our last chapter, that is interview, is remaining. Once we complete with this, so possibly in one or two classes, I will be completing this topic of soft skills, and then our final presentations we have already completed. So the final topic that is left is interview related. So that topic will be done in, I guess, in three lectures. हो जाएगा वो. So वैसे भी शायद presentations इसके बाद I won't be taking because then it takes time. And our topics are not completed then तो वो ज़्यादा extend नहीं हो पाएगा हमारा ये so and that is why I just want to now start with teaching continuously so I have told her already that's why I was I don't wanted to disappoint her तो मैंने सोचा कि उसको ये ले लेती हूँ उसका इस टाइम का प्रेजेंटेशन ओके नाउ कमिंग बैक टू द नेक्स्ट पॉइंट इफ यू रिमेम्बर लास्ट टाइम वी हैव सीन द सेल फोन एटिकेट प्रेजेंटेशन के बाद हमने सेल फोन एटिकेट के बारे में पढ़ा था कि व्हाट आर द बेसिक एटिकेट नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इन योर सिलेबस इज हाउ विल यू हैंडल अ रूड और इम्पेशेंट कॉलर सो एनी आइडियाज इफ यू हैव एनी एक्सपीरियंस ऑफ हैंडलिंग सच टाइप ऑफ पर्सन when you call them or anytime not only in the office but anywhere you call somebody and he was very rude or impatient how did you manage or how will you manage you can imagine yourself in the situation and tell me ki how will you manage kya karoge agar kisi ko apne call kiya kisi kaam related call kiya aur chalo aap sales mein ho aur kisi sales ke liye kaam kar rahe ho and you are calling customers or फिर कोई आपसे बहुत rudely बात कर रहा है बहुत impatiently बात कर रहा है तो आप कैसे handle करोगे आप खुद क्या करोगे tell me as a Dipali what will be your reaction Dipali ma'am first of all I will give some time him to or her to talk listen what is the issue if it is really mistake from our side then first thing is apologize okay
and try to convince him or her that we will try our best to resolve his issue and also give multiple options. Okay. Abhishek? Yeah. Tu kay karshil, Abhishek? Abhishek Pawar? Yes. मॅडम तिने सांगितलं तेच करेन की समोरच्याचं बोलणं ऐकून घेईल आणि त्याप्रमाणे काय बदल असतील तर करेन. ओके. आणखीन काही चिडणार नाही जर तो खूप बोलायला लागला तर? नाही, फोन ठेवून देणार काय. फोन ठेवून देणार का? मोनिका. मोनिका आपल्याला असं वाटत पर कई बार लोक बहुत वियर्डली रिएक्ट करते पता है. मेनी टाइम इफ द कस्टमर इज एंग्री अ पर्सन ऑन द कॉलिंग साइड विल बी इरिटेटेड. ही ऑल्सो गिव्स बैक आंसर्स. दे स्टार्ट फाइटिंग. देर आर बिग आर्ग्यूमेंट्स. फिर वो कंप्लेन तक चला जाता है. यू नो द थिंग्स गेट वर्सन इफ नोबडी ऑफ देम हैज सॉफ्ट स्किल्स और दे ट्राई टू फॉलो दैट काम एंड कंपोज काइंड ऑफ थिंकिंग. तो उससे वो और ये हो जाता. अभी क्लाइंट है तो क्लाइंट से कोई एक्सपेक्टेशन नहीं रखता है तो नेचुरली वो हमारी साइड से हो जाता है कि एज अ सर्विस प्रोवाइडर या एज अ सेल्स पर्सन यू हैव टू बी काम एंड कंपोज टू लिसन टू ऑल द थिंग्स राइट. सो प्रणव तू काय करशील? प्रणव ओके. फिनी वी कैन आस्क देम टू बी कॉम and ask them to talk patiently and still they are that they can't like, talk calmly they can disconnect the call after giving them a proper reason. Okay, so what could be the reasons why the most of the time the client or the person on the other side must be furious? Kya reason ho sakte professional level mein? He like maybe has a bad mood, maybe he had a bad start to the day or something. Bad start ho sakta hai. Your product is not good or whatever you promised your product is not of that standard. Ya phir ye ho sakta hai ki he is repeatedly trying to connect but nobody is answering from your side and now you are the person who is taking his all the anger. To ye bhi ho sakte hai na, different reasons ho sakte hai. Yeah, maybe work related pressure or stress, anything can be the reason. Yeah, so how to handle it, why this topic has been included in under soft skill is because to having calmness, to imbibe yourself, to keep calm yourself calm in this kind of situation is called emotional intelligence, right? So that is what we are trying to we have learned in soft skill. This is a part of a soft skill. That's why they have put it as a topic. But what they want to tell you is that emotional intelligence or empathy, ye dono cheeze aap mein chahiye tabhi aap samne wale ko theek se sun sakte ho, even though if that person is furious, even though if that person is angry. To ye do cheeze agar aapke paas hai, aap emotional intelligent ho aur aap mein empathy hai, to aap ye sab cheezon ko acche se handle kar sakte ho. And that's why this topic has been included under soft skills. Now what you can do, I have found certain rules that you can follow that normally helps to especially the call center people because they are the most who are handling such type of situation. Right? Agar aap socho to yahi log hote hain jo zyada se zyada gaaliya bhi sunte hain, you know, everywhere they are the one who will be taking this anger. So how to deal with that? First is listen. Right, you have to listen carefully what that person is trying to say. So don't pay attention towards their tone. Don't pay attention towards their specific words. Lekin aap unke problems ko samajhne ki koshish karo ki kyun ye banda itna gussa ho raha hai, usme actually problem kya hai. So that is what you have to do. So you have to learn active listening, which is also a part of a soft skill. So you have to develop active listening. Yani shanti se pehle sun lo ki wo kya baat karne ki koshish kar rahe. Kai baar kya hota hai, the moment if the customer starts telling you काय है ही काय सर्विस है का तुमची अशी काय पद्धत आहे का तुम्ही सर्विस देता का तुमचा वर्स्ट प्रोडक्ट आहे अँड देन दीज वर्ड्स आर ट्रिगर फॉर द अदर ऑल्सो टू स्टार्ट द फाइट. बट हमें शांत रहना है, हमें पूछना है क्या हुआ सर, व्हाट इज द प्रॉब्लम,
क्या बात है, आप मुझे ठीक से बताएंगे क्या, यू नो दैट इज अ वे यू हैव टू डील विद दिस. देन शोइंग कंसर्न, गेनिंग इनसाइट टू द इशू. सो यू हैव टू साइमल्टेनियसली शो द कंसर्न कि यस सर यू आर राइट, वॉट एवर यू आर सेइंग इज करेक्ट, बट कैन यू टेल मी प्रॉपरली व्हाट हैज हैपेंड. तो ये जब आपका टोनिंग कंसर्न का रहेगा तब वो आपको प्रॉपर सिचुएशन एक्सप्लेन करना स्टार्ट कर देंगे. सेकेंड इज टू प्रोवाइड वैलिडेशन टू द कॉलर. ओके, मतलब क्या, इंस्टेड ऑफ जस्ट टेलिंग देम टू काम डाउन, ट्राई सेइंग यू आर राइट. This is something I liked because just saying tumi shanta vaha, sometimes it acts opposite, right? Apan asa matla na, tu shanto ki tu samorjala azun che wala sarka na, tacha to azun energy wala sarka to azun bhandala utto. Tacha aji sir apan asa matla na, nahi tumi bolta hai te ekdam barobar hai sir, tumi bolta hai te ekdam barobar hai. What you are saying is right, but can you tell me properly what has happened, who is responsible? I just want to know more in detail. So that way they will feel like you are understanding them. Right, you are agreeing with what their things are being said, and now you want to listen the entire story. So that will help you more to resolve the solution. So instead of saying calm down, try saying you are right. Okay, this is a problem. Understand, this is really a big problem. If I would have been there, I would have also been in such a anger. I really understand your situation. You know, these words will help them to calm down instead of just saying calm down. ओके, म्हणजे ट्रिकी वे वापरायचा, समोरच्याला शांत करायचा. देन डोंट रिएक्ट इमोशनली. सो तिसरी चीज काय, इमोशनल इंटेलिजन्स दिखाना है आपको, कि आपको अपने इमोशंस पे कंट्रोल रखना है. इवन दो यू नो कि आपको ट्रिगर हो रहा है, उसकी बातों से गुस्सा आ रहा है, लेकिन आपको कॉन्शियसली इस चीज को दबा के रखना है, राइट? एंड देन यू हैव टू स्टिल ट्राई टू शो दैट यू आर स्टिल काम एंड कंपोज इन व्हिच एवर लैंग्वेज द पर्सन इज स्पीकिंग. Train yourself to be pleasant. कुछ भी हो जाए, आपकी आवाज से वो टोनिंग में प्लेजेंटनेस आना चाहिए. देर शुड नॉट बी एंगर, देर शुड नॉट बी काइंड ऑफ सार्केजम, ये सब चीजें नहीं दिखनी चाहिए जब आप बात कर रहे हो. आपकी बातों में से काफी कामनेस शुड बी रिफ्लेक्टेड. Find the root of the problem. As you are listening and gathering information, you can start to figure what the root of the problem is. Now, when you are actively listening, आप जब ध्यान से सुन रहे हो, तो naturally आपको उसका root का cause पता चलने लगता है, क्योंकि this is the problem, and then this could be the solution. Now you know what to talk to such type of customer. कि अगर कोई ये है, तो आप तो इसके लिए सुनना बहुत जरूरी है. You have to first listen. The problem starts there only. That the few words that are first bombarded on us, we start reacting. एकदम से हमारा भी रिएक्शन आ जाता है, क्योंकि आदत ही नहीं है ना. आ रे म्हटलं की कारे म्हणायची सवय लागली आपल्याला. सो त्याच्यामुळे लगेच राग येतो, मग लगेच आपणच रिएक्ट होतो. मग हे प्रोफेशनल लेवलला नाही चालत, स्पेशली वेन यू आर अ सर्व्हिस प्रोव्हायडर और यू आर सेलिंग सम प्रोडक्ट. Or you are selling certain things, certain services or something, and आपकी यहाँ से आपकी वजह से किसी को कुछ तकलीफ हो रही है, तो अगर वो पैसे दे रहे हैं तो वो कुछ ना कुछ बोलेंगे, right? This is something you have to, like on your side also. If you are paying fees to the college and if something doesn't go well, you start complaining. Right? आप लोग तभी जाके कॉलेज को बोल देते हो. So that time you don't think about anything else. So this is how the things work. So ये सेम चीज है, बाकियों के लिए भी होती है. So this is how the root problem is. So this is what you have to understand. So follow these steps and certainly they will help you to understand how to tackle such type of person or a people. Offer multiple solutions. Now when you are talking, you are conversing with such type of rude person, and then what you have to do is step by step start offering them different solutions. अच्छा सर, तो आपका प्रॉब्लम ये हो गया है कि हमारी प्रोडक्ट की वजह से आपको ये इश्यूज हो रहे हैं, तो क्या आप ये कर सकते हो कि आप इसको रिप्लेसमेंट के लिए दे सकते हो, या फिर आप हमारी कोई आके वहाँ पे सर्विस कर देगा उसकी, या फिर आप ये कर सकते हो वो कर सकते हो ना. ट्राई टू प्रोवाइड डिफरेंट ऑप्शंस. So that person is now feeling कि हाँ उसके पास है दो तीन चीजें हैं जिससे वो कुछ ना कुछ चूज कर सकता है. So that way they can choose from that option. So you can provide certain options to them. Okay, so offer certain options to them. Because everybody likes option उन्हें दिया है. Avoid putting a caller back on hold. This is something you should really avoid, because even we get irritated when sometimes if you call to a bank or you call to certain
typical service providing agencies. So most of the time they will put you on hold. There will be some song playing, some cassette that is recorded is being it has been running, and you know, for after certain period of time you get irritated, and the height is that every person who transfers the call is putting you on hold, right? And then the somebody comes and he says, okay, you want to talk to this, so ye yahan nahi hai us department mein, fir se aapko transfer kar dete hai, aur tab tak wo hold pe rakh dete. So keeping you on hold will surely irritate. If it irritates you, it will irritate others as well, right? So don't put them on hold. Jaise I will call someone, राइट हाँ अच्छा आपका ये ऑर्डर ना उसने लिया था, तो दो मिनट में उसको बुलाता हूँ. जब तक आप उसको बुला रहे हो वो किसी और कस्टमर के साथ वहां पे बिजी है, या ही इज बिजी विद समथिंग अदर वर्क, और वो जल्दी नहीं आ रहे. यू आर केप्ट दिस पर्सन ऑन होल्ड. नाउ यू आर मोर ट्रिगरिंग हिज एंगर. यू विल ट्रिगर मोर हिज उसके गुस्से को और ट्रिगर कर रहे हो आप ऐसे करके. तो यू हैव टू बी कॉन्शियस अबाउट दिस. बी ऑनेस्ट एंड अवॉइड वेक टर्म्स एंड डोंट मेक प्रोमिसेस. सो डोंट डू प्रोमिसेस विच यू कांट कीप. ओके, यू शुड बी ऑनेस्ट. अगर नहीं हो रहा है तो नहीं हो रहा है सर, ये डैमेज हो गया है और हमसे ये रिप्लेस नहीं होगा क्योंकि ये वारंटी पीरियड से बाहर है, या फिर ये जो डैमेज हुआ है ये हमारी वारंटी या इसमें कवर्ड नहीं है, ये कुछ अलग डैमेज हुआ है सर, ये नहीं हो सकता. डोंट प्रॉमिस बिकॉज नाउ द पर्सन इज वेरी एंग्री एंड दैट्स वेयर टू मेक हिम काम एंड हैप्पी. यू आर सेइंग हाँ सर हो जाएगा, डोंट वरी, आप कल उसे लेके आ जाओ, यहाँ पे हम लोग इसको एक्सचेंज कर देंगे. एंड देन व्हेन नेक्स्ट डे द पर्सन इज गोइंग इन द शॉप टू एक्सचेंज इट, आप बोल रहे हो नहीं ये तो हमारी वारंटी पीरियड में बैठता ही नहीं, ये तो ये हो रहा है, ये तो वो हो रहा है. एंड देन यू नो यू लूज योर क्रेडिबिलिटी, यू लूज योर ट्रस्ट. तो इसकी वजह से लोग माउथ पब्लिसिटी आपके लिए ऐसे करते कि यार इन पे भरोसा मत करो, ये बोलते है कि और बाद में बताते कुछ और रीजन से. So that is it. You know why this अभी ये जो online shopping का था ना, ये India में पहले इतना नहीं था जैसे Amazon और ये सब जो है Myntra and Flipkart, ये जो sites है जहाँ से अभी काफी percentage में लोग buying करते हैं. Was it the same situation few years down the line? Right? It was not there. And what was the reason, you know, why this thing has taken a good lift? There are possibly there are two main reasons. One is that you can, jab agar aapko pasand nahi aaya to wo cheeze return jaane lagi aur refund hone lagi. Right? People started getting their money within 2 days. आप जैसे ही refund कर, कभी कभी तो उसी दिन शाम को आपके पैसे आपके account में आ जाते हैं. So जब ये transparency लोगों को समझ में आई कि अगर order किया और अच्छा नहीं लगा तो आप return दे सकते हो, तो वो relax हो गए. दूसरा था cash on delivery. Because you can pay when you receive the order, then you have the people became more trust, वो trust करने लगे. बिकॉज उनको लगा कि ठीक है नहीं आया तो नहीं आया, मेरा नुकसान तो नहीं हो रहा है, लेकिन मैं अगर पहले पैसे भर के रखता हूँ तो आई हैव टू टेक द टेंशन क्यों नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है. रिमेंबर, सो व्हेन द स्ट्रेटजीज वेयर चेंज, व्हेन द थिंग्स वेयर चेंज, पीपल स्टार्टेड ट्रस्टिंग दैट. सो उसी टाइप से आपको समझना है कि ये माइंडसेट्स है लोगों के, तो उसी माइंडसेट को पकड़ के आपको बिहेवियर करना है. सो यू हैव टू अंडरस्टैंड द माइंडसेट, व्हाट दैट पीपल नीड, व्हाट दैट पीपल रियली वांट, एंड दैट वे यू हैव टू स्टार्ट डिलीवरिंग. सो ये रूड इंसान के भी इसी माइंडसेट को समझो, एंड देन डोंट गिव हिम एनी काइंड ऑफ फेक प्रोमिसेस. It's natural when panic to tell someone exactly what they want to hear and get off the phone as quickly as possible. This happens naturally. अगर सामने वाला गुस्सा है तो हम फटाक से क्या बोलते हैं, हाँ ठीक है सर, ओके सर, डोंट वरी, आ जाओ यहाँ पे, आपका प्रोडक्ट हम ये रिपेयर कर देंगे, अगर नहीं हो रहा है तो आपके पैसे रिफंड कर देते, आप कल आ जाओ. Because you just want to get rid of that phone call. या फिर क्लोजिंग का टाइम हो रहा है, यू जस्ट वॉन्ट टू गेट रीड ऑफ दैट. सो दैट इज वाई यू आर गिविंग सच टाइप ऑफ फेक प्रोमिसेस. सो दिस इज समथिंग यू शुड अवॉइड, बिकॉज ऐसे लोग और गुस्सा होने वाले ये करने की वजह से. एक्सप्रेस एम्पैथी, बिकॉज एम्पैथी इज लाइक यू आर स्टैंडिंग ऑन इन द प्लेस ऑफ दैट पर्सन एंड यू आर थिंकिंग. तो वहां खड़े होके सोचो कि अगर मेरे साथ ये होता, अगर ये प्रोडक्ट मैंने बाय किया होता और ऐसी मुझे सर्विस मिलती, तो क्या मैं एक्सेप्ट करता, या मैं भी शायद इस तरीके से फ्यूरियस होता. यू नो दैट विल गिव यू अ करेक्ट अंडरस्टैंडिंग ऑफ व्हाई दैट पर्सन इज बिहेविंग लाइक दिस, एंड दैट विल ऐड अ मोर कामनेस एंड
मोर कर्टसी इन योर टॉक. इसीलिए एम्पैथी प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है. रिमेम्बर यू शुड बी वेरी मच एम्पैथेटिक. आपको एम्पैथी आनी चाहिए. सो एम्पैथी इज सच अ बिग टूल. यू शुड फर्स्ट अंडरस्टैंड दैट वो पर्सन को खुद में जब तक आप एक्सप्रेस फील नहीं करते ना, तब तक आप दूसरों के दर्द को नहीं समझ पाओगे. एंड तब तक यू कांट अंडरस्टैंड व्हाट दैट अदर पर्सन इज गोइंग थ्रू. अदरवाइज यू इट लुक्स वेरी इजी फॉर द पर्सन हु हैज नेवर बीन थ्रू दैट फेज. उनके लिए वो चीजें बहुत ईजी लगती है. सो स्टार्ट एक्सप्रेसिंग. सो देखो इसमें क्या क्या है. व्हाई दिस टॉपिक हैज कम अंडर सॉफ्ट स्किल. आपको एम्पैथी चाहिए, आपको लिसनिंग स्किल्स चाहिए, एक्टिव लिसनिंग स्किल्स, आपको इमोशनल इंटेलिजेंस चाहिए, राइट. एंड यू हैव टू आल्सो वर्क ऑन योर टोन, वॉइस टोन. सो ये सब चीजें जो हमने सारी सॉफ्ट स्किल में देखी है, दे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मेक इम्पैक्ट. सो दिस इज हाउ यू नीड टू डेवलप देम. तभी आप ऐसे कस्टमर्स को हैंडल करोगे, नहीं तो डैम श्योर यू विल स्टार्ट फाइटिंग विद देम, राइट. आप खुद कुछ आर्ग्यूमेंट्स करोगे, खुद कुछ ऑफेंडिंग बोल दोगे, एंड देन यू नो इट विल बी लाइक ह्यूमिलेटिंग फॉर द कंपनीज नेम. और कंपनी कभी भी अपनी अपने नाम के ऊपर अगर कुछ भी आता है उनके नाम के ऊपर, उनके प्रेस्टीज, क्योंकि वो नाम बनाने के लिए दे हैव टेकन लॉट ऑफ एफर्ट्स, लॉट ऑफ इयर्स हैज बीन गॉन. नाउ पीपल हैव स्टार्टेड रिकॉग्नाइजिंग देम. सो दे जस्ट वोंट पुट इट डाउन बिकॉज ऑफ सम स्मॉल इंसिडेंट. तो ऐसी चीजों में वो लोगों को माफ नहीं करते. सो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल व्हेन यू आर वर्किंग फॉर सम ऑर्गेनाइजेशन और सम कंपनी, बिकॉज दिस इज समथिंग दे नेवर लाइक डूइंग. एनीबॉडी इज डूइंग इट. If all else fails, just hang up. So this is the last option. What I think Abhishek has said, ki nahi aikla tumhi phone tune de. So that is what is finally the option they have given, that you have to try all the above 8 to 9 things to do. Try to convince them, try to tell them, try to calm down them, try to finally agree them to certain solution or certain option. But still, if nothing works and the person is still trying to argue and fight with you, then final thing what is left with you is just hang up. Matlab, rakh do phone. Right? So these are the ways you can just tackle such type of rude person, because ye hoga. जब आप ऑफिस में काम करते हो, जैसे हम एकेडमिक्स के एरिया में काम करते हैं, तो हमें कभी कभी पेरेंट्स के कॉल आते हैं. अभी ये कोविड में तो बहुत आते रहते हैं, बिकॉज ऑफ द कोविड द things are not happening as per the plan. Then the many students are staying in the rural areas. They don't have connectivities. So unko connectivities ki wajah se they can't connect to the online classes. Then they are missing with this. So ye sari cheeze ho rahi hai, and the parents are getting furious and they are all venting it out on the institute, मतलब टीचर स्टाफ इनको फोन कर करके वो गुस्सा करते. पर अभी कुछ ऑप्शन है ही नहीं, राइट. नथिंग इज एनीबॉडीज हैंड. वो उनको भी पता है, बट समवेयर दे जस्ट वांट टू वेंट इट आउट. दे जस्ट वेंट इट आउट एट सर्टेन थिंग. सो दिस थिंग्स वी आर आल्सो फेसिंग नाउडेज. कई बार होता है, कई बार ये चीजें होती है. तो यू नो वी नीड टू बी मोर काम एंड कंपोज, बिकॉज इफ यू आल्सो स्टार्ट स्क्रीमिंग एंड शाउटिंग इट क्रिएट्स अ सीन. सो ये एक पार्ट था उसमें. फॉर टेलीफोन एटिकेट के बाद हाउ विल यू डील विद अ रूड कस्टमर. उसके बाद है आपका क्रॉस कल्चर कम्युनिकेशन. सो एनीबॉडी कैन टेल मी व्हाट इज मीनिंग ऑफ दिस क्रॉस कल्चर कम्युनिकेशन. क्रॉस कल्चर यानी क्या? एनीवन? चिन्मय, अद्वैत, अद्वैत, यस मैम, यस अद्वैत, डू यू नो व्हाट इज मीनिंग ऑफ क्रॉस कल्चर? हो का? जस्ट अ मिनिट. बघून नाही सांगायचं. क्रॉस कल्चर, ओके. हाँ, ऑनलाइन बघून सांगते शाना. हाँ सांग आता. चल क्रॉस कल्चर कम्युनिकेशन इज अ प्रोसेस ऑफ क्रिएटिंग एंड शेयरिंग मीनिंग अमंग पीपल.
people from different culture background using a variety of means. It's the way people from different cultures communicate. Yes, Fini. It's the way. क्रॉस-कल्चर कम्युनिकेशन में इंडिया में हूँ और फॉर एग्जांपल मेरा क्लाइंट अगर यूएस में है तो उनको समझाने का मतलब क्या बोलते वर्ड याद नहीं आ रहा How to communicate with them, you know, there are different cultures for every country, every this thing. So you should respect and understand them. Yes, Fini, what you want to say? I just wanted to say that it's the way in which people from different culture communicate. Yes. So if you're studying in abroad or you're staying abroad or you have clients from abroad, this thing is something you will very predominantly face that there are a lot of cultural differences. Bahut cultural differences hote hain. Like I have faced the same thing. When we were in Sweden, we were in Switzerland. So, har jagah ka culture alag hai. Now, Sweden people are very outgoing. They are very good at heart hai, Swedish log. And wahan pe aisa tha shocking hamare liye ki when we were in the institute na, to hamare yahan pe kaise culture hai India mein. Pub ka naam liya to kashi vaya gelela faltu publa jata characterless mulay tugre you know you they just tag you in that category par wahan pe jo teachers the na wo hame poochte the ki friday ko kya karne wale ho aap log friday saturday yes saturday sunday what is your planning aise poochte the to hum indians right indians ka ek hota hai ma'am study एक्स्ट्रा स्टडी करेंगे कुछ एक्स्ट्रा प्रोजेक्ट करेंगे यू नो दैट इज अ वे वी ट्राई टू इम्प्रेस आवर टीचर्स तो वहां पे दे वेर लाइक व्हाट राइट वो ऐसे पूछते थे व्हाई यू आर नॉट टायर्ड स्टडिंग एंटायर वीक गो टू पब ऐसे बोलते थे हमें गो टू पब एंजॉय देयर ऐसे होता था सो दिस इज इट वॉज लाइक अ कल्चरल शॉक फॉर अस कि टीचर्स खुद बोल रहे हैं हमें कि ऐसे करो ये करो राइट गो टू पब्स एंड ऑल सो दिस वाज सम डिफरेंट एक्सपीरियंसेस वी हैड व्हेन वी स्टेड फॉर लॉन्ग 10 इयर्स इन अब्रॉड बहुत अलग अलग एक्सपीरियंस है हमें और उससे अलग स्विट्जरलैंड में है स्वीडन इज लाइक दे ट्रीट एवरीबडी इक्वली वहां पे जो डीन था वो इंस्टीट्यूट का डेनिस करके यूज टू होल्ड मी एंड माई हस्बैंड लाइक दिस ऐसे कंधे पे हाथ डाल के ऐसे चल के लेके जाता था हमें ही वाज वेरी टॉल एंड वेरी हैंडसम गाय तो वो ऐसे लेके जाता था सो ऐसे ओपन था उनमें ऐसे कुछ नहीं कि आई एम द बॉस एंड आई एम दिस और मुझसे डिस्टेंस से बात करो वो इससे हायरकी से बात करो यू नो इट इज नॉट लाइक दैट वो घर पे आते थे खाना खाते थे दे व्हेनेवर ही यूज्ड टू फील लाइक ईटिंग इंडियन फूड सब टीचर्स को लेके आते थे वी वांट टू हैव इंडियन फूड और टुडे नाइट डिनर विल हैव ऑल टुगेदर तो मैं जाके खाना बनाती थी एंड दे ऑल यूज्ड टू कम एंड सिट एंड वी यूज्ड टू हैव टुगेदर डिनर एंड ऑल तो ऐसे इतना फ्री एनवायरमेंट था यहाँ पे कभी देखो कि सीओ ऐसे कभी बिहेव कर रहा है या ऐसे करें लो यहाँ पे कैसे रिस्पेक्ट चाहिए वो एक वो अदा है तो वो मुझे उसी टाइप से बिहेवियर चाहिए सो ये कल्चरल डिफरेंसेस है ये अंडरस्टैंडिंग है तो वो लेकिन जब हम स्विट्जरलैंड गए ना एंड आई स्टिल रिमेम्बर द डे वन व्हेन आई वेंट एंड व्हेन माय बॉस वाज व्हेन आई वेंट टू मीट हर ऑन द डे वन एंड शी डायरेक्टली टोल्ड मी two things I want to tell you. One is that this is Switzerland, so here you have to be respecting others' time. अभी ये देखो ये cultural difference है. हमारे यहाँ पे late आना एक शान है. इसका मतलब ये है कि हम लोग बहुत busy है. क्योंकि मेरी area में ना यहाँ पे सिंहगढ़ road पे there was opening of some sweet mart. एक छोटा सा sweet mart था. उसकी opening के लिए वो महिमा चौधरी आई थी. एक्ट्रेस महिमा चौधरी वो परदेश की हीरोइन एंड वो आई जल्दी थी लेकिन उसने एक कॉर्नर में जो छोटा सा रोड था वहां पे जाके उसकी गाड़ी लगाई और एक घंटा लेट आई वेन्यू पे तो सबको लगा कि वो अभी आई तो वो जब आई उसके बाद जो हमारे यहाँ के जो पहचान वाले थे दे वर आस्किंग हर कि आप अभी आए क्या काफी टाइम हो गया आपको
काफी लेट हो गया आने में आपको ट्रैफिक लगा के, और शी सेड नो मैं तो एक घंटा पहले ही आई, लेकिन अगर मैं टाइम पे आ जाती तो लोगों को ये लगेगा कि आई एम मैं बिजी नहीं हूँ, मैं फ्री हूँ, तो मैं एकदम टाइम पे आ गई, पंक्चुअल आ गई, तो इसलिए मैं डेलिबरेटली एक घंटा लेट आई टू शो कि आई एम वेरी मच ऑक्यूपाइड एंड मुझे बहुत सारे कमिटमेंट्स है, यू नो दिस इज हाउ मेंटालिटी वी कैरी. सो मेनी टाइम्स व्हेन यू आर called somewhere or you are asked to, we never respect others' time. This is something we learned when we went abroad. We should respect others' time, kyunki apna time jaise important hai, dusre ka time bhi bahut important hota hai. So you should always respect this. This is something you all should also learn. Never make anybody wait for you, because this will be a very good mannerism from your side. Ki aap punctual ho, kisi ko time dete ho to usi time, aur ye start kar lo abhi se. Agar girlfriend boyfriend ho to unko bhi wait mat karwao, so that you now you will get that habit of not making anybody to wait. Okay, to ye hua. Aur dusri baat mujhe mere boss ne batai thi ki you are coming from Sweden, so remember that wahan pe hierarchy nahi hai. Switzerland has got that hierarchy level. So you can't be that friendly with your bosses the way you were in the Sweden. So dekha, cultural shock within Europe also. Matlab ek Europe ki area mein hi cultural differences hai. Switzerland has different cultural things. Yahan pe different cultural thing. Kahin jagah pe you give that cheek to cheek kiss. वो पता है ना, चिक टू चिक लगा के दे जस्ट फ्लाई द किस, वो स्टार्टिंग में मुझे ऑकवर्ड लगता था क्योंकि इंडिया में बिल्कुल हमें आदत नहीं है, स्पेशली नॉट विद द ऑपोजिट जेंडर. जैसे किसी लड़के को, किसी जेंट्स को जाके ऐसे चिक टू चिक फ्लाइंग के ये एयर में किस देना इज समथिंग आई नेवर, आई यूज्ड टू फील वेरी ऑड. इट टुक मी टाइम टू एडजस्ट टू ऑल दिस कल्चरल डिफरेंसेस. This is called cross-cultural communication. So in communication also, these things has to be followed. Because if this is a way you should greet, then only your communication is going to be in a good way. So agar ye aapko pata nahi hai, to you will feel awkward. Like if somebody is not aware of this kind of greeting, and suddenly, mere saath aise hua tha ki Italian ladka tha meri department mein, wahan pe kaam karne ke liye, and he once came back from Italy, and he came and he was greeting everybody like that, and suddenly aaya aur ekdam mujhe pakda, and he just started to, aur mujhe itna odd laga na, I was like, what is this? How can he come so close to me? You know, this was something I had. Then I went in and told my husband, how can somebody come so close? And he said, no, that is the way they greet. Now, if I don't adapt to it, naturally, they will feel a little bit distance from me. And their communication gap will be there. I understand. So, aise cultural differences hote, cross-cultural hote. So, we have to understand this. Even in India also, if you travel to different states, there will be a lot of differences in cultural acceptance. कई जगह पे कुछ अलग अलग चीजों का एक्सेप्टेंस है, नहीं है, तो वो भी चीजें हमें पता करनी होती है. लेकिन अब्रॉड में ये बहुत ज्यादा है कि बहुत अलग है उनका कल्चरल वेज, एंड इवन इन द यूरोप ऑल्सो देर विल बी डिफरेंसेस. ये मैंने एक्सपीरियंस किया हुआ है कि द स्वीडन एंड स्विट्जरलैंड बहुत जगह पे इट वॉज वेरी डिफरेंट वे ऑफ कल्चर्स. सो ये सब चीजों में हमने ये सीखा. इवन यू नो द वाइन थिंग, आई यूज टू एज अ इंडियन लेडी कभी भी वाइन नहीं, किसी चीज को हाथ लगाना नहीं, यू नो इट वॉज लाइक ये मतलब वाया गेलेली मुलगी, कॅरेक्टरलेस, यू नो असंच होतं. सो इंडियातनं लग्न करून तिथे जाईपर्यंत कधी कशाला हात नाही लावलेला, असं ते टिपिकल इंडियन लेडी. आणि तिथे गेले और वहां पे सारी, जब भी किसी का पेपर पब्लिश हुआ, किसी की पीएचडी हुई, किसी को कुछ और अवार्ड मिला, सबके लिए सारा डिपार्टमेंट इकट्ठा होता था और क्या, तो वाइन, right? Champagne or wine. That was the only thing they used to bring. And I used to always like, no, I don't drink. And mujhe bahut aise meri collar tight lagti thi ki I'm the one who just don't drink, you know. So India mein kaise lagta hai sabko, I don't drink. So waise main wahan pe karti thi. Slowly kya hua, wahan ke jo ladies thi, they started isolating me because they felt ki this is something is not accepted in my culture and that they will offend my culture if they drink in front of me. So they used to stay away from me. So isse main akeli padne lagi. They stopped calling me for outing. They stopped calling me for dinners because they felt ki I will not like.
sitting with them and having drink, they are all having drinks and all. तो उनका तो उसके बिना होता नहीं. They drink wine like a water in Switzerland. तो वो ये हुआ था. Then my husband told me, Radhika, you have to adapt to certain things if you want to stay here for longer duration. अगर ऐसे रहेगी तो तेरी कोई दोस्ती नहीं बनेगी. And then slowly, slowly he taught me how to have those things, you know. So that was a huge cultural shock for me also. He started all these things which were totally effort, like offending for me when I was in India. कि बिल्कुल नहीं, कभी लाइफ में मैं ये चीजें नहीं करूंगी. वो चीजें मैंने की उधर जाके, बिकॉज उनकी कल्चर में एक्सेप्टेंस के लिए वो चीजें करनी पड़ती थी. ओके, द एथिकल वन. ओके, I'm not saying anything nonsense, but this was something I had to adapt to that kind of cultures. So, ये चीजों का मैंने खुद experience किया है, और really they matter. Communication को matter करता है indirectly what? कि अगर आप लोगों के close नहीं जाते हो, अगर आप लोगों से deal नहीं कर पाते हो, अगर आप talk को start ही नहीं कर पाओगे, तो communicate क्या करोगे? If they keep avoiding you because of this, if they are just trying to, वो खुद डर रहे कि ये करूँगा तो इसको offending लगेगा, वो करूँगा तो उसको offending मिले, तो वो आपका communication कभी बनेगा ही नहीं. You know, so sometimes staying abroad, sometimes going abroad really gives a wonderful experiences. You know, they make you very strong, and this kind of experiences teaches you. Aur mujhme to bahut change ho gaya, because I was in the Sweden and I saw way the teachers are dealing with the students. My approach towards my students has changed. Initially I was also like that strict. कि हायर की ठेवायची, टीचरशी बोलतोय अक्कल नाही का, कसं पण बोलतो का काय, म्हणजे कसंही बोलत नाही मला कोण, पण सांगते की जरा काही बोलले मुलं गंमत केली की तुला लाज वाटती का, तू टीचरशी बोलते ना. त्या टाईपचे माझे पण तसेच थॉट होते इंडियात नाही अब्रॉडला जायच्या आधी, बिकॉज बिफोर दॅट ऑल्सो आय वॉज टीचिंग इन सिंहगड इन्स्टिट्यूट. तो उसके बाद I understood की दिस इज नॉट द वे. यू कॅन बी फ्रेंडली, स्टील यू कॅन गेन द रिस्पेक्ट with the students, from the students. And that is how I changed my approach post I have come back to India. So that is really helping me, because I'm getting connected to my students. I get connected to them very easily because of this approach. So it really works. Mera kehne ka motto ye tha ki cross-cultural communication mein hume saamne wale ke cultural backgrounds ko samajhna bahut zaruri hota hai. Uske liye aap jaake unke cultures ke baare mein padho. Go and read on the Wikipedias, go and read. अगर आपका client जापान से है तो जापान में क्या do's and don'ts है वो पढ़ो. उनको क्या अच्छा लगता है, उनके इसमें क्या है क्या नहीं है, ये सब चीजें आपको पढ़नी पड़ेगी. जैसे इंडिया में भी है कि किसी के कल्चर में ऐसे कि आप अगर वो लोग आपको खाना खाने इन्वाइट करते हैं घर पे, तो उनके कल्चर में ऐसे होता है कि आप डिश नहीं उठाओगे अपनी. You will not pick your own dish once you have done with the food. Somebody from their family will come and pick those empty khana khake rakhi hui jo dishes hai. Wo koi unki log hi aake uthayenge. Tabhi unka wo kya bol sakte, unka hospitality complete hota hai. Na? Otherwise they feel offended. So ye bahut alag alag type ke cultures hote. Even India mein bhi hai. तो हमें ये डाइवर्सिटी को समझना है, ये डाइवर्सिटी को समझ के लोगों से कम्युनिकेशन करनी है. राइट, देयर विल बी डिफरेंट माइंडसेट्स, देयर विल बी डिफरेंट कल्चर्स, डिफरेंट लैंग्वेजेस, डिफरेंट साइंस, डिफरेंट सिंबल्स, राइट, बहुत अलग होते हैं वहां पे स्विट्जरलैंड में, स्पेशली इन यूरोप. इफ यू सी ना, अगर उन लोगों को कुछ डाउट होगा एंड इफ दे डोंट नो द आंसर, ना हम लोग क्या बोलेंगे, नो आई डोंट नो, ऐसे करते वो लोग से कैसे करते, ऐसे करके चले जाते. इनिशियली और लाइक ये क्या कर रहे, दिस इज समथिंग दे आर ट्राइंग टू टेल मी, यू जस्ट डोंट अंडरस्टैंड व्हाट दे आर ट्राइंग टू, कभी कभी यप बोल के चले जाते. ये सब चीजों को अडॉप्ट होने में टाइम लगता है, उनके साइंस, उनके सिग्नल्स, ये इसका मतलब क्या, उसका मतलब क्या, दिस इज समथिंग यू हैव टू लर्न. So cross-cultural communication refers to communication between people who have differences in any of the following: style of working, age, nationality, ethnicity, race, gender, etc. Right? कुछ भी हो जिसमें जब differences आएगी तो वो cross-cultural communication बनेगा. Normally it is how people belong to different cultures and communicate with each other. Right? Cultural differences होते हैं और उसकी वजह से कई बार misunderstandings होती है, conflicts बढ़ते हैं individuals में, groups में.
Okay, so this is something you have to understand. Otherwise, there could be problems if you don't follow this cross-cultural, understand this. Now, what are the sources? How miscommunication in cross-cultural exchanges can happen? First thing is assumption of similarities. This refers to our tendency to think how we behave and act as universally accepted rule of behavior. जैसे कुछ countries में handshakes are fine, जैसे आप US में जाते हो, तो US people they prefer to do a handshake. They will not like you to come and greet like Europeans. जैसे यूरोप में वो चिक टू चिक टच करके ग्रीट करते हैं, वैसे यूएस में अच्छा नहीं लगता उनको. यूएस के लोग हैंडशेक ज्यादा अच्छे लगते हैं उनको. अगर इंडिया में आते हो तो हम लोग नमस्ते ज्यादा प्रेफर करते हैं देन डायरेक्टली गिविंग हैंड इन हैंड टू समबडीज हैंड. हम लोग हमारी कल्चर में वो प्रेफरेंस ज्यादा है. लेकिन हमें क्या लगता है कि हम सिमिलैरिटीज को, मतलब अजम्पशन ऑफ सिमिलैरिटी, हम सोचते हमारे यहाँ पे ये है तो वहां पे भी वैसा ही है. You are not understanding, there will be some changes when you are in the cross-cultural environment. So, वहाँ पे कुछ differences हो सकती है, okay? और अगर वो लोग आपके जैसे follow नहीं कर रहे, तो आपका उनके बारे में negative thinking बन जाता है. कि what is this a way to do, right? ऐसे कोई बताता है क्या, ऐसे कोई करता है क्या? सच में initial days में ना बहुत अलग ये होता है. मतलब एक तो वो लोग ज्यादा सोशल नहीं होते, वहाँ पे ज्यादा ऐसी बॉन्डिंग्स नहीं होती उनकी. मतलब हम जैसे दोस्त दोस्त मिलके ये करेंगे वो करेंगे ना, सो दैट मच बॉन्डिंग्स दे विल नॉट हैव, तो बहुत अलग हो जाता है. सो रिमेम्बर दिस कि अगर आपने किसी की हेल्प की तो यहाँ पे एकदम से वो लोग एकदम ये फील करते हैं, वहाँ पे इतना नहीं कोई फील करता है. तो ये सिमिलैरिटीज नहीं होगी, वो हमें समझना चाहिए. लैंग्वेज डिफरेंसेस, लैंग्वेज डिफरेंसेस होगा तो लैंग्वेज अंडरस्टैंडिंग में भी कभी कभी प्रॉब्लम हो जाती है. सो दैट कुड बी द आल्सो रीजन कि जिसकी वजह से मिसकम्युनिकेशन हो जाता है. दैट इज बाउंड टू हैपन, राइट? इवन इन इंडिया आल्सो, इफ यू गो टू साउथ साइड, स्पेशली इन द एरियाज वेयर हिंदी भी बात नहीं करते वो लोग, अगर आपको इंग्लिश नहीं आ रही है तो इट बिकम्स रियली डिफिकल्ट टू कम्युनिकेट विद देम. सो दिस इज हाउ द लैंग्वेज डिफरेंसेस कैन क्रिएट द प्रॉब्लम. Non-verbal misinterpretations, मतलब non-verbal जो signals होते हैं, जैसे the way we dress up, the way we express ourselves through our body language, eye contact and gestures, they are also communicating lot of things. कुछ countries में eye contacts अच्छे माने जाते हैं, कुछ countries में eye contacts के लिए थोड़ा other meaning होता है. So there are different, especially in the abroad and India, वो काफी सारी चीजें change हो जाती है. So ये चीजें हमें पहले से पता होनी चाहिए. The way we dress, हम जैसे कपड़े पहनते हैं, जैसे हम लोग जो इंडियन सलवार कुर्ता अगर वहां पे पहनती थी मैं जब स्विट्जरलैंड में, तो स्पेशली इन समर्स आई यूज टू वेयर दिस काइंड ऑफ ड्रेसेस. तो उन लोगों को वो बहुत अलग लगता था. देन एवरीबॉडी यूज टू से आप कितना कलरफुल पहनते हो, आपके इसमें कितने, यू आर सो डिफरेंट कलर्स एंड ऑल ड्रेसेस एंड ऑल, बिकॉज दे विल मोस्टली वेयर ब्लैक, ब्लैक ग्रे, यही उनके कलर चॉइसेस होते हैं. सो मेजॉरिटी टाइम दे विल बी हैविंग दिस टाइप ऑफ ड्रेसेस ओनली. तो कलरफुल कलर्स वो बहुत कम पहनते. सो दे फील इट वेरी डिफरेंट द वे यू ड्रेस, राइट? सो दैट वे ऑल्सो दे अंडरस्टैंड कि यू आर कल्चरली डिफरेंट, तुम्हारे कल्चर में कुछ अलग है. सो दिस इज हाउ दे स्टार्ट यू नो अंडरस्टैंडिंग यू. सो बॉडी लैंग्वेज, जेस्टर्स, हैंड जेस्टर्स वगैरह, जैसे मैंने आपको इसमें बताया था नॉन वर्बल में, आई टोल्ड यू, ये जो जेस्टर है, राइट, दिस इज समथिंग यू से लुक्स गुड, राइट? अपन कसम तो छान दिसते है, इट इज लुकिंग वेरी नाइस. सो दिस इज समथिंग वी आर डूइंग जेस्टर. बट इफ यू डू दिस जेस्टर इन मिडल ईस्ट में जाके अगर आप इस टाइप का हैंड जेस्टर करते हो, तो इट इज वेरी मच ऑफेंडिंग फॉर देम. इट इज लाइक अब्यूजिंग देम, giving some bad word. ये gesture का मतलब है. ऐसे हर एक countries में कुछ चलता है कुछ नहीं चलता है. So you should be very clear about understanding of this thing. Like यहाँ पे एक example दिया है, nodding head is considered to be yes in certain cultures and no in other. हम लोग जब head nod करते हैं ऐसे, right? तो वो उसका मतलब कुछ जगह पे हाँ होता है कि इसका मतलब आपको समझ में आ रहा है, लेकिन कुछ जगह पे इसका मतलब नो होता है कि आपको नहीं समझ में आ रहा है. अब सोचो वो इंसान आया है यहाँ पे प्रेजेंटेशन देने,
और उसने इंडियन कल्चर को नहीं समझा है या ये पैरामीटर्स नहीं समझे कि इंडिया में हेड नॉट करने की आदत है सबको, कि समझ रहा है हमें, समझ रहा है हमें, राइट? मोस्ट ऑफ द टाइम वी आर नॉडिंग आवर हेड एंड उसको नहीं समझ रहा है और वो उसकी कल्चर के हिसाब से वो यहाँ पे आके प्रेजेंटेशन दे रहा और लोग जब उसका ऐसे ऐसे कर रहे वो फिर से वही चीजें रिपीट कर रहे हैं बिकॉज ही इज थिंकिंग यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग. इमेजिन हाउ द एम्बेरसिंग थिंग इट वुड बी. और फर्स्ट हो जाएगा पूरा प्रेजेंटेशन एक ही जगह पे अटका रहेगा. सो दिस काइंड ऑफ थिंग्स कैन हैपन इफ यू आर नॉट अवेयर ऑफ दिस क्रॉस कल्चर कम्युनिकेशन या क्रॉस कल्चर का कुछ भी हो जो एटिकेट है कम्युनिकेशन से. और प्रीकंसेप्शन एंड स्टीरियोटाइप्स. स्टीरियोटाइप्स मतलब वो जो जोक जो उनकी एक टिपिकल सोच होती है और वो उसी सोच के हिसाब से सबको देखते रहते हैं. ओके, दे हैव दोस प्री डिफाइंड स्लॉट्स ऑफ इमेजेस एंड हाउ द थिंग्स आर एंड हाउ दे शुड बी. सो ये हमें नहीं रखना है. अगर प्री कंसेप्शन रखोगे कि ऐसा ही होना चाहिए वो वैसे होना चाहिए तो नहीं होता है बिकॉज क्रॉस कल्चर के उनके प्रोडक्ट्स उनके कल्चर्स उनके थिंकिंग्स कम्प्लीटली अलग है. सो ये वो नहीं होगा. सो दैट इज समथिंग यू हैव टू बी ओपन विद. हाई एंजाइटी. Sometimes being confronted with a different cultural perspective will create an anxious state in an individual who does not know how to act or behave. Many times this happens. Person doesn't know how to act or behave in such kind of situation. Anxiety आ जाती है कि भाई क्या करें. सारे अलग बच्चे, कोई यूएस से दिख रहा है, कोई यूरोप से दिख रहा है, कोई इससे दिख रहा है, हम कैसे इनसे बात करें, इनके बात करने के रूल्स क्या है, इनसे कैसे जाके डील किया जाता है, इनसे कैसे बात की जाती है. हैव यू एवर ट्राई टॉकिंग टू एनी ऑफ सच काइंड ऑफ पीपल. यू सी द वे दे कम्युनिकेट. कुछ कुछ लोगों को अब्रॉड में अगर आप बात करते हो ना तो कुछ लोगों को शॉर्ट में बात करने की आदत है. दे जस्ट स्पीक सो मच शॉर्ट सेंटेंसेस. एंड कुछ कुछ लोगों को लॉन्ग डिस्क्रिप्टिव बोलने की आदत होती है. So for this purpose, na, to learn this cross-cultural things, you should go for different, आपके यहाँ पे जो मुझे पता नहीं है cross-cultural अगर कुछ meets होते होंगे पुणे में या कहीं ऐसे कुछ organize होता होगा जहाँ पे आप ये जो बाहर से बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए पुणे में उनके साथ आप mingle हो सकते हो, उनके साथ आप friendship बना सकते हो. So at least उनसे communication सीख जाते हैं हम लोग कि कैसे बात करनी होती है, उनके कल्चर में क्या होता है, वो कैसे किस तरीके से इंट्रोडक्शन किया जाता है, किस तरीके से वो एक दूसरे को जानते हैं. सो दिस इज हाउ वी कम टू नो अबाउट एंड दिस इज समथिंग हेल्प्स यू टू आल्सो वर्क ऑन योर एंजाइटी. सो ये फियर भी चला जाएगा आपका. सो नाउ यू शुड हैव दिस काइंड ऑफ एटीट्यूड. सो यहाँ से भागो मत. अगर कोई स्टूडेंट दिख रहा है जो दूसरी कल्चर से है तो वो सीखो कि उनके कल्चर में क्या है, उनके कल्चर में क्या अच्छा लगता है, क्या नहीं अच्छा लगता है. बिकॉज जब हम थे तो स्वीडन में भी थे, वहां पे पाकिस्तानी से लेके ये यूरोपियंस अमेरिकन सब बच्चे थे. चाइनीज थे, यूरोपियंस थे, अमेरिकन से, ब्लैक्स थे. फिर यहाँ से बहुत रेफ्यूजीज आए हुए थे स्वीडन में. दो स्टूडेंट्स वेयर ऑल्सो लॉट जो ये कौन सी वो मुस्लिम कंट्रीज है जहाँ पे हमेशा बॉम्बिंग वगैरह होता रहता है, वहाँ से काफ़ी सारी रेफ्यूजीज आए हुए थे और उनके बच्चे भी हमारे साथ पढ़ते थे. सो इतने सारे क्रॉस कल्चर में थे हम लोग. फिर स्विट्जरलैंड में भी तो बहुत, स्विट्जरलैंड में ब्लैक्स बहुत होते हैं तो ब्लैक्स के साथ थे. फिर फ्रेंच लोग थे, प्रॉपर स्विस लोग थे हमारे यहाँ पे. फिर इटालियंस थे, स्पैनिश थे, ऐसे बहुत अलग अलग कल्चर के लोग भी यहाँ थे. चाइनीज थे और यूएस से भी थे. सो ऑल दिस पीपल वेयर देयर एंड एवरीबडी हैज देयर ओन लिटिल बिट ऑफ कल्चर. जैसे चाइनीज लड़कियाँ थी हमारे मेरी डिपार्टमेंट में, उनको ना वो हमेशा चाय पीती थी. एंड चाय, यू नो व्हाट, हमारे जैसे चाय नहीं बॉइल वॉइल किया हुआ. दे यूज्ड टू हैव अ गरम हॉट वाटर और उसमें ना वो फ्लावर्स, कभी ये फ्लावर कभी वो फ्लावर, ये डाल के उसको सोक करती थी वो गरम पानी में और फिर वो पानी दिन भर पीते रहते थे वो लोग. सो मच डिफरेंट वे ऑफ हैविंग दिस काइंड ऑफ थिंकिंग, राइट? इंडिपेंडेंट होते थे वो लोग वर्क पे. दे डोंट लाइक टू डिस्टर्ब एनीवन. सो दिस इज हाउ द थिंग्स आर. इसमें एग्जांपल्स मैंने निकाले हैं कि क्रॉस कल्चर में कैसे एग्जांपल्स होते हैं. स्मॉल टॉक कैन बी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अमेरिकन टू बिल्ड रिलेशनशिप. ब्रिटिश पीपल माइट यूज ह्यूमर वेयर एज चाइनीज कलीग्स मे वॉन्ट टू चेक विद द ग्रुप और बॉस बिफोर रिस्पॉन्डिंग.
देखो अलग अलग चीज है. अगर आप किसी से इंट्रोडक्शन कर रहे हो तो अमेरिकन अगर कोई है तो वो स्मॉल टॉक प्रेफर करेगा, यानी सिर्फ हाय हाउ आर यू, माय नेम इज दिस, आई एम फ्रॉम इंडिया, ऐसे बोल के शांत रहना उनको अच्छा नहीं लगता. यू नीड टू स्पीक मोर, फाइंड आउट सम मोर वेज टू टॉक टू देम, सो और दे विल ऑल्सो फाइंड सम अदर वेज टू गेट मोर इंट्रोड्यूस विथ यू, एंड दैट वे दे लाइक टू बिल्ड अ रिलेशनशिप. ब्रिटिश विल यूज सम ह्यूमर्स, वो कुछ ह्यूमर ऐड करेंगे, कुछ ऐसे जोक क्रैक करेंगे, दे विल ट्राई टू अंडरस्टैंड यू मच इन अ बेटर वे. चाइनीज वांट टू गेट द बॉसेस और द ग्रुप्स फर्स्ट, एंड दे वांट टू बी वेरी श्योर वेदर दे वांट टू आई गो अहेड विद यू बिल्डिंग रिलेशनशिप और नॉट. सो ऐसे लोग होते हैं. सेकेंड है, मेनी यूरोपियंस एंड साउथ अमेरिकन्स कस्टमरली किस ऑन द बिजनेस एसोसिएट ऑन बोथ चीक्स इन ग्रीटिंग इंस्टेड ऑफ शेकिंग हैंड्स. ये मैंने बोला था साउथ अमेरिका बोल रहे, पर अमेरिकन्स आर मोस्ट कंफर्टेबल इन आर्म लेंथ, मतलब हैंडशेक्स में. दैट्स व्हाट आई हैव टोल्ड यू. द वर्ड यस फॉर एग्जांपल यूजुअली मींस अग्रीमेंट इन वेस्टर्न कल्चर. सो वेस्टर्न में यस बोला मतलब यू आर अग्रीइंग टू व्हाटएवर हैज बीन सेड. इन ईस्टर्न एंड हाई कॉन्टेक्स्ट कल्चर्स हाउएवर द वर्ड यस मींस दैट द पार्टी अंडरस्टैंड्स द मैसेज, बट दैट डजंट मीन दे आर अग्रीइंग विद इट. राइट, तो कुछ इसमें यस का मतलब होता है कि ओके मुझे समझ में आ रहा है तुम क्या बोल रहे हो, लेकिन जरूरी नहीं कि आई एम अग्रीइंग विद यू. कुछ कल्चर में यस का मतलब होता है कि यू आर अग्रीइंग विद देम. डोंट बी सरप्राइज इफ कलीग्स एंड कस्टमर्स इन यूके एंड इंडोनेशिया आर मोर रिजर्व्ड विद देयर रिस्पॉन्सेज एंड हाइड देयर इमोशंस. दोज इन फ्रांस एंड इटली लाइक द यूएस आर मोर इफिसिव एंड आरंट अफ्रेड टू शो देयर इमोशंस. ऐसे यूके इंडोनेशिया के अगर आपके कलीग्स हैं तो वो एंगर एक्सेप्टेंस कुछ भी चेहरे पे ज्यादा दिखाएंगे नहीं, बिकॉज दे लाइक टू हाइड देयर इमोशंस. वैसे यूएस में जाओगे, इटली में जाओगे, फ्रांस में जाओगे, दे विल जस्ट शो इट ऑन देयर फेस. दे आर एंग्री, दे आर नॉट एंग्री, दे आर हैप्पी, दे आर नॉट हैप्पी, एवरीथिंग विल बी रिफ्लेक्टेड. सो दिस इज हाउ द क्रॉस कल्चरल डिफरेंसेस आर. And this is something you really have to experience by yourself when, if you get a chance to go abroad, if you get a chance to deal with such kind of foreign students, deal with them, talk to them. This will help you to understand what does this cross culture means. Bolaycha jao, bindas bolaycha, ghabraycha nahi. बिल्कुल घाबरायचं नाही. असं काही त्यांना दोन शिंग आहेत का, त्यांना काही एक्स्ट्रा डोकं दिलंय का, त्यांच्यामध्ये काय सी, ते जे इंग्लिश बोलतात ती त्यांची मदर टंग आहे, त्यांना सांगा बरं मराठी बोलायला. त्यांना येणार आहे का आपल्यासारखं मराठी बोलायला? नाही येणार आहे, कारण लहानाचं मोठं आपण तेच बोलत झालेलो आहे. सो वैसे वो बचपन से बडे होणे तक वो वही इंग्लिश ही सीख रहे. सो दे आर जस्ट बॉम्बार्डेड विथ, दॅट इज देअर मदर टंग, सो दे हॅव गुड फ्लुएन्सी ओव्हर इट, दॅट्स इट. सो दॅट डझंट मीन यू डोंट स्पीक वेल, यू कांट स्पीक वेल, यू कांट कम्युनिकेट वेल. दिस इज समथिंग आई हैव लर्न देअर. पता ये फालतू का हम लोग वो प्रेशर लेके बैठते हैं. हम आराम से कम्युनिकेट कर सकते हैं, आराम से उनकी बातें समझ सकते हैं. ओनली यू शुड गेट यूज टू डू इट. तो इसके लिए ना रोज वो इंग्लिश की प्रैक्टिस करो. जिनको इंग्लिश का प्रॉब्लम है, मैंने पहले ही बार बोला था कि यू शुड कीप लिसनिंग, रीडिंग एंड स्पीकिंग इंग्लिश ऑन डेली बेसिस. तो नेटफ्लिक्स पे जाओ, बहुत सारे वहां पे डिफरेंट मूवीज आते हैं. अभी कल वो मिस्टर बीन का भी कोई नया मूवी आया है नेटफ्लिक्स के ऊपर, माई सन वॉज वॉचिंग इट, एंड उसमें कल मैंने ऑब्जर्व किया कि कॉन्वर्सेशन अच्छे है वो मूवी में, लॉट ऑफ गुड कॉन्वर्सेशन है. फिर काफी सारी अच्छी मूवीज आती है जिसमें अच्छी कॉन्वर्सेशन वाली लो, जिसमें बोलते एक दूसरे के साथ. वो एक्शन मूवीज जैसे अमेरिकाज वॉर, वो क्या है वॉर वाला मूवी, फिर वो दूसरे है ना वो सारे, वैसे मूवीज मत देखो. ये सो एवेंजर्स एंड मार्वल्स एंड ऐसे मूवीज मत देखो, वहां पे सिर्फ मारा मारी होती है. सो हियर यू वॉन्ट टू वॉच सच काइंड ऑफ मूवीज, सो वॉच दोज इंग्लिश मूवीज, वॉच दोज इंग्लिश सीरियल्स. इंग्लिश सब बॉम्बार्डमेंट ठेवा सारखं तुमच्यावरती, म्हणजे ऑटोमॅटिकली ते इंग्लिशचं कल्चर क्रिएट होतं. सारखं इंग्लिश ऐकायचं, न्यूज ऐकायची इंग्लिशच ऐकायची, कमेंट्री ऐकायची इंग्लिशच ऐकायची, मूवी पाहायचा इंग्लिशच पाहायचा. हे स्वतःवरती थोडंसं एक दोन वर्ष लागा, तेव्हा तुम्ही थर्ड इयरला इंटरव्ह्यूला रेडी व्हाल, तुम्हाला इंग्लिश कम्युनिकेशन रेडी होईल. बट दिस इज समथिंग, इट नीड्स एफर्ट्स, इट नीड्स कन्सिस्टन्सी अँड इट नीड्स डिटर्मिनेशन की मुझे करना है, मुझे आना चाहिए. बिकॉज इट इज अ लँग्वेज, it is not going to be learned overnight.
ठीक आहे, कारण आतापासून असंच कंटाळा केला तर हे वर्ष संपेल, पुढचं वर्षही असंच निघून जाईल, आणि तिसऱ्या वर्षी जेव्हा तुम्हाला हे संपवून कॅम्पस इंटरव्ह्यूज असतील किंवा तुम्हाला प्लेसमेंटची वेळ येईल किंवा तुम्हाला जॉब शोधायची वेळ येईल, तेव्हा तुम्ही जागे होता की माझं इंग्लिश चांगलं नाही, मला इंग्लिश शिकायचं. So this is something is not a time when you should get aware of it. You should start now. Now onwards, this 2-3 years will help you to build your English in a very good way. आणि घरच्या घरी तुम्ही सगळं करू शकता, फक्त तुमच्याकडे करण्याची इच्छा पाहिजे एवढंच. So this is something we have done with the cross culture. There are few more points which I have to cover in this. So in next class we'll be ending with this soft skill, and then we'll start with the interview possibly in the next class. Aur uske baad ke 3 classes mein interviews khatam ho jayega. Interview thing will need a refreshment in your third year possibly. Jab aap फिर से जब इंटरव्यू के लिए अपियर होने वाले हो तब आपको काफी सारी उसकी रिफ्रेशमेंट्स लगेगी, लेकिन अभी सिलेबस के लिए हम लोग उसको खत्म कर देंगे. ओके एवरीबॉडी, सो नो प्रेजेंटेशंस हेंस फोर्थ. इफ यू गेट टाइम, इफ यू स्टिल हैव टाइम, विल कंटिन्यू. अदरवाइज राइट नाउ माय प्रायोरिटी इज टू फिनिश अप द सिलेबस. सो विद नेक्स्ट 3-4 क्लासेस वी हैव टू वाइंड अप विद ऑल आवर सिलेबस. ओके, सो everybody attend now classes, don't miss, kyunki ye baad mein fir repetition nahi hone wala hai, to aapke exams bhi pata nahi aaye ki nahi aaye dates, lekin wo hogi kyunki abhi semester ke times aa rahe hai sabke, to aapko bhi study start karni padegi. Okay everybody, so then thanks for attending class. Everybody stay home, stay safe, and see you on Wednesday. Okay, till then bye, take care. Bye ma'am. Thank you. Thank you. Bye ma'am. Thank you. Thank you, ma'am.